वेलकम दोस्तों, फिर से और एक वीडियो लेकर आया हूँ। इस ब्लूटूथ ईयरफोन का एक ही प्रॉब्लम है, इसका एक साइड में साउंड नहीं आते हैं। जिधर का स्पीकर में साउंड नहीं निकल रहे हैं, पहले उस साइड को खोलकर देख लेना है वायर वगैरह टूट गया कि नहीं। उसके बाद इस साइड का स्पीकर को चेक कर लेना है, क्वांटिटी टेस्ट करके ठीक है कि नहीं। इसका पावर को ऑफ कर लेना, नहीं तो शॉर्ट हो सकती है। इस स्पीकर का क्वांटिटी देखिए, थर्टी 37 ओम्स बता रहा है। इसका मतलब स्पीकर ठीक है। अब दूसरे साइड को खोल लेना है। इधर मेन सर्किट बोर्ड है, ये देखिए इसका सर्किट बोर्ड है, ये मेन पीसीबी है। उस स्पीकर का एक वायर को यहाँ से खोल लेना है कंटिन्यूटी टेस्ट करने के लिए। इसे आप एनालॉग मीटर से चेक करेंगे ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आए। मेन पीसीबी से इस स्पीकर का कनेक्टर तक सही बता रहा है। इस साइड का जो देखना था वो हो गया, अब इसे सेट कर लेना है। सब कुछ अगर ठीक है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, क्यों? अब देखिए इसका असली वजह क्या है। दोस्तों, मेरे चैनल को एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों में मेरे चैनल का लिंक शेयर करना, जो मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा चैनल का लिंक दिया हुआ है। ये जो वायर है इसको फेंक देना है निकल के। ज़्यादातर एयरफोन में यही वायर खराब होते हैं, इसे चेंज करना है, नया लगाना है। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं, तो मेरे चैनल के टाइटल बार के नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उसे प्रेस करना। और उसे प्रेस करते ही आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसको टच करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करके रखना। इसके बाद मेरे चैनल में जितने भी वीडियो अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और अगर आपको इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ये वीडियो पूरे देख लिए तो आप भी घर बैठे इसे ठीक कर सकते हैं। ये है मैग्नेट, इसे मिस मत करना, क्योंकि ये एक तरह से वेट के भी काम करते हैं और मैग्नेट फिल्टर के भी काम करते हैं।
इसे यहाँ पर अच्छी तरह से टेप कर लेना है, वरना शॉर्ट हो सकती है। ये सेट बनकर रेडी हो गया है, लेकिन इसे हम दिखा नहीं सकते क्योंकि ये साउंड है। मेरे चैनल दीप मल्टीटेक की तरफ से आप लोगों को धन्यवाद।